हेलो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, आपकी बर्ड्स भी ठीक होंगी और ठीक रहेंगी हमेशा। तो मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में बताया था कि मैं अपने इस वाले पेयर के चिक्स दिखाऊंगा फर्स्ट क्लच के। तो अभी इसके अंडे में से एक बच्चा निकला है, वो दिखाता हूँ। देखिए, एक ही बच्चा है। अभी 4 एग्स बाकी हैं, उनमें से भी निकलेंगे। ये देखिए मेरा मेल, ये सबसे अच्छा मेल है मेरे पास। ये रहे इसके फर्स्ट क्लच के बच्चे। ये 5 बच्चे हैं, ये 4 ग्रीन वाले और एक ये ब्लू वाला स्लेटी पाइट। देखिए, ये अभी ज़्यादा उम्र के नहीं है, एक बस अभी 2 महीने के ही हैं, तो ब्रीडिंग के लिए भी ठीक नहीं है। जब ये ब्रीडिंग लायक हो जाएंगे तो मैं एक कॉलोनी बनाऊंगा, उनमें डालूंगा इन्हें, तो आपको दिखाऊंगा। वो भी अपनी कॉलोनी भी दिखाऊंगा बनाते समय, सब चीज़ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। मेरे पास एक और पेयर है, उसने सबसे ज़्यादा अंडे दिए मेरे पास, अभी तक 8 अंडे दिए हैं, तो उसकी भी प्रोग्रेस दिखाऊंगा तुम्हें भी। तो ये देखिए, ये वाला मेल है, ये मेल है मेल, ये भी मेल है, ये भी मेल है। ये भी मेल है। ये ब्लू वाला भी मेल है। ये पता नहीं, ज़्यादातर इनमें सारे मेल ही हैं। एक माँ दी है शायद से इनमें ये वाली, शायद से, वैसे मेरे को पता तो नहीं है। अगर आपको ये वाली देखिए, अगर आपको समझ आ जाए तो कमेंट्स में बता देना मेरे को कि ये मेल है या नर है या फीमेल है, क्या है। ठीक है, ये वाली देखो, ये वाली, ये देखिए, ये मेरा बाहर से पेड़ है। ये भी बच्चे हैं, भी इन्हें डालूंगा मैं कॉलोनी में, इसलिए लाया हूँ मैं। ये मेरे पास सबसे पहले जो ब्रीडिंग के बच्चे निकले थे, ये वही हैं 5। सबसे अच्छे बच्चे हैं, सुंदर, बड़े अच्छे बच्चे हैं। तो दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना, और कमेंट में बता देना कि जो मैंने आपको दिखाई थी वो मादिन है या नर है। ठीक।